लेकिन भाई माहौल देना चाहता है अच्छा, बहुत ही अच्छा, बिल्कुल फिट कर सकता है। ब्रीडर माहौल देने के लिए कुंडियाँ ऊपर लगाई जाएंगी। कुंडियाँ जो है वो इस पोजीशन पे लगाई जाए तो बहुत अच्छी बात है। ऐसे इनका दाना जो है वो लगाया जाए जहाँ बैठने की जगह उसके करीब। कैल्शियम, ठंडी झाग, नमक, ये सब चीज़ें उसके करीब लगा दी जाए जहाँ दाना हो, और पानी को दाने से दूर रखा जाए। पानी को ज़मीन पर रखा जाए तो ज़्यादा बेहतर है, गंदगी वगैरह हो तो आसानी से सफाई हो सकती है। और ये देखें आप, दाना कितना कम गिरा हुआ है, ये दाना बहुत ही कम गिरा हुआ है क्योंकि दाना ऊंचाई पे रखा हुआ है। ये इसमें खेल नहीं सकते, इसको ज़ाया नहीं कर सकते परिंदे, सिर्फ दाना ही खाएंगे। हीट के लिए ये अंडों वाली घास जो है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कीड़ा नहीं लगता। बहुत अच्छे से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कम से कम 1 महीना आप इसको डाल सकते हैं। फिर वो भी डस्ट वगैरह अगर मिक्स हो जाए तो फिर चेंज कर दें।